हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी में सेफ कफ सिरप के बारे में। तो प्रेगनेंसी के पहले ट्राइमेस्टर मतलब के पहले 3 महीने में होम रेमेडीज का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इस टाइम बेबी के ऑर्गन डेवलपमेंट का टाइम होता है। पहले ट्राइमेस्टर में अगर प्रेग्नेंट महिला को कोई ऐसी सिरप दे दी जाए जो बर्थ डिफेक्ट करती है, तो ये बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। पहले ट्राइमेस्टर में होम रेमेडीज का यूज़ करना चाहिए, या इसके अलावा कोफलेट सिरप की 10 ml डोज प्रेग्नेंट महिला को बीडी या टीडीएस खाने के बाद दिन में 2 बार या 3 बार दे सकते हैं। ऐसी सिरप्स जिसमें क्लोरफेनिनामाइन और डेक्स्ट्रोमिथोर्फन हो, इन दो कॉम्बिनेशन की सिरप को सेफ माना जाता है। क्लोरफेनिनामाइन ये एक एंटीहिस्टामिन मतलब कि एंटी एलर्जिक मेडिसिन होती है। ये H1 रिसेप्टर के अगेंस्ट काम करती है, मतलब कि H1 रिसेप्टर को ब्लॉक कर देती है। जबकि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन ये एक एंटीट्यूसिव मतलब कि कफ सप्रेसेंट मेडिसिन होती है। ये ब्रेन में कफ सेंटर को सप्रेस कर देती है। अब जैसे ही ब्रेन में कफ सेंटर सप्रेस हो जाता है, तो हमें खांसी का एहसास कम होता है। तो क्लोरफेरेनामाइन और डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन इसका यूज़ ड्राई कफ में किया जाता है। ये कैटेगरी बी की मेडिसिन होती हैं, इसी कारण इनको प्रेगनेंसी में सेफ माना जाता है। तो जैसे कि बेनाड्रिल टीआर इसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोर्फन है। इसका मतलब ये प्रेगनेंसी में सेफ मानी जाती है। तो इस सिरप का 10 ml पेशेंट को दिन में 2 बार या 3 बार खाने के बाद दे सकते हैं। अगर किसी सिरप में क्लोरफेरेनामाइन और डेक्स्ट्रोमिथोर्फन है तब ठीक है। अगर इसमें फेनिल एफ्रिन जो कि डीकंजेस्टेंट की तरह काम करता है, मतलब कि बंद नाक को ये खोलता है। तो अगर ऐसी सिरप जिसमें फेनिल एफ्रिन है, तो इस सिरप को प्रेगनेंसी में यूज़ नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि फेनिल एफ्रिन फीटस में ब्लड फ्लो को कम करता है। इसी कारण फेनिल एफ्रिन वाली सिरप प्रेगनेंसी में नहीं देनी चाहिए।